हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम जा रहे हैं उड़ीसा अरकू वैली। तो यार आप लोग देख सकते हो ये अपने भाई लोग, बाकी लोग सामने गए। चलो देखते, चलो चलते। कैमरा में भी हो जाएगा, उसकी बोलती बन जाएगी यार, हम लोग को उसके साफ करना पड़ेगा। अपन निकले हैं 7 तक 12 या 13 बंदे। 3 एनएस है, एक अपाची 18 से, एक आरएस, एक 250। बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो खराब है। तो गाइस अपन रुके थे यार, रील्स शूट किए, भाई लोग फोटो वोटो खिंचाए। चलो यहाँ निकल रहे हैं। ये अपने निकल गया सामने ट्रेन के ऊपर से
अंदर खोला ना उसके कारण। स्टॉप भी नहीं मारो, पीछे घुसाड़ देंगे। और लगा स्टॉप भी। चलो चलो पर उड़ते आते गए। रोड अचानक गड्ढा कर दिए। घंटी तो सीधा उड़ गया, घंटी उड़ाया सीधा। वही तो रुकते गई मत। आगे कहीं देखते हैं यार गाइस, होटल उधर देखते हैं, नाश्ता उस्ता करते हैं। यार भूख भी लगा, सुबह से कुछ नहीं खाया। निकलते हैं। चलो नाश्ता वास्ता करते हैं, चलो वीडियो पॉज करते हैं, नाश्ता वास्ता करते हैं, फिर निकलते हैं यहाँ से।
अपन अभी नाश्ता उठा करके निकल रहे हैं जयपुर से और सीधा देवमाली भाई हो गया है बहुत अचानक रोड खराब है, गड्ढा है क्या है। जानू स्टंट है, वही है भाई, जानू स्टंट, जानू 2.0 है, 2.0 है वे। फिर निकला इधर फिर निकला इधर सामने। यगराज बुला रहा है। क्या है? डैनियल। कॉल करूँगा आते टाइम में, ठीक है? कब आओगे? कल आएंगे। यूट्यूबर हो मिलके अच्छा लगा सबको। देख रहे हो फुल बिल्ली मार दे रहा है। बिल्ली मार रहा है, देख रहा है, एक नंबर मारा है फुल भाई। बिल्ली मार के चला गया भाई, नंबर ऊपर लिए, बोले वापसी में मिलते हैं करके। भाई गाड़ी तो भाई तगड़ा चला दे रहा था यार।
टॉप में गया है हम लोग, ऊपर चढ़े हाँ जाते हैं, ट्रेक करते हैं वहाँ तक, पैदल जाते हैं। दिख रहा है कच्चा रोड दिख रहा है। गाइस हम लोग देवमाली पहुँच चुके हैं। चलो अब वो टॉप पे जाते हैं। मज़ा आने वाला है यार, यहाँ से रास्ते भर बोर लगा यार बहुत यार। देखो यार गाइस, व्यू देखो यार। देख सकते हो यार गाइस। अरे देवमाली वो स्टार्ट हुआ है क्या? वो क्या बोलते हैं, पैराग्लाइडिंग है क्या? गुब्बारा उड़ा नहीं पाएगा जो भी है उसका छत। यार गाइस देख सकते हो क्या सीन है यार, तबाही तबाही सीन है यार। देख रहे हो यार गाइस, वीरू भाई अभी पैराग्लाइडिंग कर रहे हैं। ये देखो तैयार हो रहे हैं। अरे अपना मामा वीडियो बना रहा है, ये देखो। देखते हैं कैसा रहता है, फिर हम भी करेंगे। देखो अभी तैयार कर रहे हैं। यार भाई उड़ रहा है, ये देखो। देखो गाइस